चंदनम समर्पयामि। गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। और आज है टीचर्स डे, तो टीचर्स डे की आप सभी को बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। और टीचर्स डे मतलब गुरुओं का दिन, टीचर्स का दिन, शिक्षकों का दिन, जिन्होंने हमें हमारे जीवन में कई सीखें दी हैं, बहुत सारी चीज़ें समझाई हैं, बताई हैं, जीवन की नई राह दी है। तो मतलब मुझे तो बहुत ही अच्छा लगता है। एक्चुअली मैं खुद टीचर रह चुकी हूँ। अभी कंटिन्यू 3-1 साल से मेरी पढ़ाना छूटा है, क्योंकि आयु के टाइम मैंने ब्रेक किया और फिर अभी बेटू हुए हैं। तो अभी देखो अब कब मैं नेक्स्ट अपनी लाइन पे फिर से आती हूँ। तो उन सभी गुरुओं को, उन सभी टीचर्स को मेरा नमस्कार, क्योंकि उन्होंने मुझे जीवन में मतलब आज मैं यहाँ तक हूँ तो कहीं ना कहीं उनके कारण, उनकी बदौलत हूँ। तो वो चाहे जो हमारे स्कूल में हमें पढ़ाते थे वो हों, या जिन्होंने मेरे साथ स्कूल में पढ़ाया है वो, या जो मेरे ससुराल में है मुझसे बड़े वो। और मेरे माता पिता तो हमारे प्रथम गुरु होते ही हैं। तो सबसे पहला नमस्कार तो माता पिता को बनता है, और उसके बाद जिन टीचर्स ने हमें पढ़ाया है उन्हें। और उसके बाद जब हम शादी होके आते हैं ससुराल में, वो हमारी बहुत बड़ी पाठशाला होती है, ये हम सबको मालूम है। सोचा वैसे तो बात करने का टाइम मिल नहीं पाता है। तो अभी बेटू सो रहे हैं, आयु भी स्कूल चले गए हैं, उनको रेडी कर दिया है। उनके लिए मैंने खुद अपने हाथ से ग्रीटिंग कार्ड बनाया। ये उनके स्कूल में एक बहुत अच्छी बात मुझे लगती है। हर चीज़ में बच्चों को क्रिएटिविटी सिखाना और उनको खुद करवाना। तो जैसे उसमें भी ये था कि ग्रीटिंग कार्ड्स अपने बना, भाई उतना छोटा बच्चा है नर्सरी में, वो तो कर नहीं सकता है, तो थोड़ी तो हमको करना पड़ेगा। लेकिन मैंने फिर भी उसके हाथ से स्केच पकड़वा के कलर वगैरह करवाया, कि जिससे उसको फील आए कि मैं ही अपनी मैम के लिए तैयार कर रहा हूँ। और आज वो बहुत एक्साइटेड भी था स्कूल जाने के लिए, बार बार पूछ रहा था माँ क्या बोलना है, कैसे बोलना है। तो मैंने उसको बताया कि तुम अपनी मैम को ऐसे बोलना है। फिर इनसे बुके भिजवाया, ये फ्लावर वगैरह लेके जाना था। मैंने कहा लेकिन यार आज का दिन बहुत बड़ा होता है एक स्टूडेंट और टीचर के लिए। ये मैं इसलिए समझ सकती हूँ क्योंकि मेरे बहुत प्यारे प्यारे स्टूडेंट है वो, जो आज मेरा वीडियो देख भी रहे होंगे और देखते भी होंगे। तो ये उन तक मैं मैसेज पहुँचाना चाहती हूँ कि हम अगर आज टीचर हैं तो उन अच्छे बच्चों के कारण ही है। क्योंकि अगर बच्चे हमारा सपोर्ट नहीं करेंगे तो टीचर चाहे कितना अच्छा भी चाले, कैसे भी चाले, वो क्लास में उन बच्चों को डील नहीं कर सकता है। मैंने अभी डेली ब्लॉगिंग शुरू करी है, तो प्लीज़ यार बहुत ज़्यादा सपोर्ट करो, क्योंकि पहले मैं बनाती नहीं थी, या तो ये बोल दो मुझे कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं था। बट मैं अभी भी शुरू कर रही हूँ, क्योंकि अभी कहीं जाना आना नहीं, कुछ नहीं करना, घर पर ही रहना है। तो मैंने कहा क्यों ना ये काम शुरू किया जाए। और इससे क्या होगा, जितने भी लोग मुझसे जुड़े हों उनको मेरी अपडेट भी मिलती रहेगी। तो अब ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और आज का वीडियो शुरू करते हैं। अभी इनके ऑफिस जाने का टाइम हो रहा है, ये रेडी हो रहे हैं और उसके बाद इनको खाना खाना है, ऑफिस चले जाएंगे। और इन आयु को बहुत सुंदर बुके लेकर दिया है मैम को देने के लिए। वैसे तो मैम ने कहा था कि एक फूल भी, एक अकेला फ्लावर भी चल जाएगा, लेकिन वो बुके मैंने कहा नहीं यार आज का दिन बहुत खास होता है, वो आप उसको ज़रूर देना। तो उन्होंने खुद लेकर दिया। वैसे वो वैन से जाता है तो कई बार क्या था, वैन में हम लोग दे तो देते पहले ही उसे लाके, लेकिन बच्चे बच्चे रहते ना, तो कई बार बच्चे पकड़ते हैं, चीना चपटी ना करें, नोचे ना, या फिर छोटे बच्चे कुछ भी हो सकता है। तो मैंने कहा आप तो लेके स्कूल में उसके हाथ पे देना तो अच्छा रहेगा। और पीछे छोटू भी क्या पे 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 लगाने में लगे हुए हैं। वो कह रहे हैं मुझे भी आपको टीचर्स डे बोलना है। तो एक बार फिर से सभी को शिक्षक दिवस की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज का वीडियो शुरू करते हैं अब। सो फ्रेंड्स, आयु स्कूल चले गए हैं, अच्छे मूड में गए हैं टचवुड आज। और ये भी ऑफिस चले गए हैं। तो अब मैं भी अपने सारे काम वाम करके अब लूँगी अपना नाश्ता, और फिर बेटू की मालिश हो जाएगी। और यहाँ पर मेरा डेली रूटीन जो नाश्ता होता है वो सब मैं लेना शुरू कर दे रही हूँ, क्योंकि अभी बेटू थोड़ा सा आराम कर रहे हैं। तब्बू खराब हो गई है भैया की, सर्दी हो गई है, बहुत तबीयत खराब हो गई है। अभी मालिश हो जाएगी, फिर कुछ कुछ रखा जाएंगे, फिर आपकी तबीयत अच्छी हो जाएगी। ठीक है, ठीक है कि नहीं ठीक है? और अभी भैया आने वाला है, टाइम हो गया भैया के आने का। हाँ, अभी मालिश होगी तो रोना नहीं, रोगे तो क्या होगी पिट्टी, क्या होगी पिट्टी। ठीक है। ये अभी हाँ इसमें श्रावण में हाँ 5 सोमवार मैंने भोलेनाथ के करे थे। अच्छा, तो उसमें एक रोज मैंने सोचा कि क्या बनूंगी क्या बनूं,
एग्जाम के लिए कुछ साबुदाना गलाओ, हाँ सही है। काम करो। तो मैंने केले लेके खा लिए, अरे हाँ, तभी तो आपको सर्दी हो गई थी। इसलिए मुझे सर्दी थी, मैंने कान पकड़ लिया। उसमें भगवान का केला था, आपने दिया तो मैंने खा लिया। अरे हाँ। अरे तो आप क्या करती, ली रही थी किसी बच्चों को वहाँ पर दे देती अपने इधर? नहीं, वो खाने ज्यादा खा लिया था ना, हाँ उससे हुआ था मेरे को। और फिर अच्छा। बारिश है, मौसम है, चेंज होता ही है। सही बात है। हाँ। और फ्रेंड्स, बेटू को कफ हो रहा था तो इसके लिए मुझे मेरी मम्मी ने बताया कि अजवाइन और 8 से 10 कलियां लहसुन की छील के उन्हें एक कॉटन के कपड़े में बांध कर और बच्चे के गले में बांध दी जाए या वो जहाँ सो रहा है वहाँ पर रख दिया जाए, तो धीरे धीरे इसकी स्मेल जाती है उसके नाक में, तो उससे काफ़ी आराम मिलता है उसको सर्दी या कफ में। और फिर मालिश वाली आंटी ने बताया कि तेल लगाने के बाद उसको 8 से 10 दाने अजवाइन के उसके सर पे चिपका देना, मतलब तेल तो लगा ही रहेगा तो उसी में थोड़ा सा डाल देना तो चिपक जाएगा। और फिर इसके बाद मैं पहना दूँगी इसको कैप, टोपी पहना दूँगी जिससे कि वो दाने झड़े नहीं। और यहाँ पे बेटू बहुत रोने लगे थे तो मैं उन्हें चुप कर रही हूँ। और ये कौन आ गया स्कूल से? आयुष्मान आ गए हैं। अपने भाई के पास आने से पहले हैंड वॉश ज़रूर करते हैं। ये इनको मतलब जो हम लोगों ने फ़र्स्ट टाइम सिखा दिया है, तब से इन्होंने दिमाग में ये बैठा लिया है कि मुझे भाई के पास आने से पहले कहीं बाहर से आऊँगा तो हैंड वॉश करके ही आना है। दिखाओ ज़रा। बुके दे दिया था मैम को, फ्लावर्स। और मैंने हींग के पानी में थोड़ी सी हींग घोल के उसको कुनकुनी हल्की गर्म करके बच्चे के हाथ में, पैर के नाखूनों में लगा दी और उसके बाद उसको पहना दिए उसके सॉक्स। स्कूल से आ गए हैं लेकिन मेरा मन बिल्कुल नहीं लग रहा, मतलब मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। बेटू को हो गई आज सर्दी, तो अब जब तक ये ठीक नहीं हो जाएंगे थोड़ा सा मन तो अच्छा नहीं लगेगा। और मैंने जो रुमाल में उसको हींग और नहीं अजवाइन और लहसुन जो बांधी थी तो वो मैंने उसके गले के पास ही रख दी, जैसे वो सोएगा तो उसके पास ही रखी रहेगी, उससे भी उसको आराम मिलेगा। कुछ इस तरह से रुमाल मैंने इसके गले के पास रख दी है। और चाहे तो हम बच्चे के सिरहाने भी रख सकते हैं। आयु देखो, बड़ी माँ ने तुम्हारे लिए क्या टेस्टी चीज़ बना के रखी है, जल्दी आओ। टेस्टी चीज़ बनाई है बड़ी माँ ने आपके लिए, जल्दी चलो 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 चलो, उठो उठो उठो। ऐसे उसकी नोज करी, पुक पुक। गोदी पे कौन कौन बैठा है? अंकी, और ये कौन है? और ये कौन बैठे है आयु की टी शर्ट में? और ये कौन है भाई? ये तो बियर है और एक छोटी सी ट्री पे मंकी लटका है। ये सब किसमें बैठे हैं? आयु की टी शर्ट में सब लोग बैठे हैं। अरे चलो सब भागो भागो भागो, आयु को उठना है अब, जल्दी भागो। हमारी गुड मॉर्निंग हो गई, इनकी भी गुड मॉर्निंग हो गई भैया। हाँ, जैसे पहले खेलते थे बहुत मजे से खेलोगे। अच्छा, आपके मोबाइल में क्या आपको अच्छा नहीं लगता? यार मेरा मोबाइल तो अच्छा था तो मैं तो आपको दे देता था हमेशा, है ना? तो अब आपने ठीक क्यों नहीं करवाया अपना मोबाइल? अब यार कल करवा लूंगा यार, मैं तो ऑफिस जाता हूँ तो टाइम ही नहीं मिला, है ना? अच्छा मैं आपको अपना मोबाइल दे दूंगा और ठीक वाला दे दूंगा। ठीक है, आप अपना मोबाइल मुझे दे देना, ठीक? और वो ठीक ही रहेगा, बिल्कुल हमारे मजे से चलाना, ठीक है? बिल्कुल, मैं मजे से चलाऊंगा, पक्का। थैंक यू। हो गई, ये ऑफिस से आ गए। उसके बाद आज एक बहुत ही स्पेशल है, पूरा आपको आगे वीडियो में देखने को मिलेगा कि नीचे गणेश जी जो बैठे हैं तो उसमें आज हम लोगों की तरफ से प्रसाद चढ़ेगा। मतलब ब्लॉग में इतने सारे लोग हैं तो 2 3 4 जितने भी लोग मिल सके, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा 3 या 4, बस इनसे ज़्यादा नहीं, तो इतने लोगों को मिलके जितने लोग हैं ब्लॉग में सबके लिए प्रसाद चढ़ाना है। तो सबने अपना जितना भी जिसका जो भी कंट्रीब्यूशन है वो कर लिया है। और पूजा में भी वो लोग बैठेंगे जोड़े से, तो दीदी और भाई साहब बैठेंगे पूजा में वहाँ पर, तो उसका वीडियो भी आगे आपको देखने को मिलेगा। तो ये भी गए हैं आयु के साथ और बस घर में भी हम और बेटू अकेले हैं। तो बस जल्दी से ये लोग आ जाए, पूजा वगैरह करके दर्शन करके उसके बाद ही हम लोग खाना वगैरह खाएंगे, क्योंकि अभी खाना किसी ने नहीं खाया है। ये हो रहा था कि पूजा करके आ जाए, क्योंकि 7:30 बजे तो वहाँ पे मंदिर में आरती होती है, फिर 8 बजे से झांकी में आरती शुरू होती है, तो 8 साढ़े 8 9 भी बज सकते हैं। तो फिर हम लोग देखते हैं कितने बजे
दीदी लोग वैसे 9 बजे तक तो आ ही जाएंगे, फिर वो लोग आएंगे, फिर हम लोग खाना खाएंगे। खाना खाने के बाद वीडियो को एंड करेंगे। तो हम लोग नीचे चलेंगे। कहाँ चलेंगे? नीचे चलेंगे। उसके बाद में मस्त खेलेंगे। आचमनीयं जलं समर्पयामि नमः मोक्षभ्याते सफलतां मूलं पूजे फलं समर्पयामि नमो नमः। हाथ लगा दो इसी में। ओम भगवते श्री पंचांग पीठस्थ बहिरवो भोगैः प्रजयति बाहुञ्जाया हेदं परिवार मानः जम्मूदीपे भक्खंडे भारतवर्षे आरभृतां देशान्तर्गते पुण्यप्रदेशे मध्यप्रदेशे भोजत्तारे अश्विन वर्णानां मातानामुत्तरे मासे भाद्रपदमासे शुक्लपक्षे अद्य दशम्यां शोभं ततो शुभनक्षत्रे संसारशव दुःखियारहो न को भवविलासाहं सबकेशो भगवन् पूरी हो। बोलिए विघ्नेश्वर गणेश महाराज की। ले लो आरती ले लो बेटा, यहाँ से आरती ले लो। आरती ले लो, आरती आरती। फैंसी ड्रेस के लिए जो भी बच्चे, वो मुझे जब तक प्रसाद वितरण हो रहा है मुझे अपना नाम लिखवा दीजिएगा और आपको एक चांस मिलेगा इसके लिए स्टेज पे फैंसी ड्रेस के लिए सभी बच्चों को। अरे आयु हो। चंदनं समर्पयामि नमो नमः पंचांग पीठस्देवताभ्यो नमो नमः चंदनान्ते अक्षतान् समर्पयामि नमो नमः। उनका मन नहीं था आने का। अभी जरा हंस के सामने देख के करना। ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय।